और यहाँ पर आपको दिखा दें इस जगह से ये हमारा मेन एक्सल है। तो दोस्तों पूरा तरह से ढक है, यहाँ पर दिख पा रहा होगा आपको, यहाँ पर पूरा तरह से ढक है। इसका वायरिंग अंदर से डैमेज हो चुका है और इसका गियर बॉक्स को पूरा ओपन करना पड़ेगा। यहाँ पर दिखा दें आपको इस तरह पूरा तरह से ये हिल रहा है दोस्तों, दिख पा रहा होगा आपको इस तरह। हेलो दोस्तों, मैं हूँ हासिफ रज़ा, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। साथ तो आप देख पा रहे हैं हीरो डूट है दोस्तों। और इसमें दिक्कत किस तरह का आया है, गाड़ी दोस्तों पिकअप में भी डिफरेंट हो गया है और हमारा एवरेज भी परफेक्ट तरह से नहीं दे रहा है। दिक्कत इसका किस जगह से है वो हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों इसका जो है गियर बॉक्स से दिक्कत है और किस तरह से दिक्कत आया है वो भी आपको हम बताएं। यहाँ पर आपको दिखा दें इसका जो है मेन वायरिंग है दोस्तों, जो चक्का वाला यहाँ पर गियर बॉक्स के अंदर वो वायरिंग हमारा डैमेज हो चुका है पूरा तरह। तो यहाँ पर आपको दिखा दें इस तरह से, यहाँ पर दिख पा रहा होगा आपको पूरा टायर मेरा हिल रहा है दोस्तों। यहाँ पर आप नोटिस करेंगे, यहाँ पर इस जगह पे तो आप देख पा रहे होंगे टायर मेरा पूरा अंदर बाहर हो रहा है दोस्तों। इसका मेन वायरिंग जो है अंदर वाला चला गया है और इसको हम ओपन करेंगे। ओपन करने के लिए सबसे पहले हम टायर को खोलेंगे, चक्का को बाहर लेंगे दोस्तों, उसके बाद हम गियर बॉक्स को खोलेंगे वो साइड से। तो आपको बताते हैं, पहले 24 नंबर गोटी लेना है, ये टायर को खोलना है। तो दोस्तों 24 नंबर नट को हम इस तरह पाना की मदद से या गोटी मदद से खोलेंगे दोस्तों इस तरह से। यहाँ पर दिख पा रहा होगा, इस तरह से इसको ओपन कर लेंगे। टायर को ओपन करेंगे इस तरह से नट को, और नट ओपन करने के बाद दोस्तों ये टायर हमारा निकलेगा नहीं। इसको पूरा तरह से ओपन कर देंगे क्योंकि ये हमारा टायर खुल चुका है, दिख पा रहा होगा। और यहाँ पर जो है ब्रेक वाले पूरा लूज करेंगे दोस्तों। इसको टायर निकालने से पहले दोस्तों ब्रेक को पूरा तरह से खोल लेंगे इस तरह से। इसको खोलने के बाद ही हमारा टायर बाहर आएगा। इस तरह से इसको ओपन कर देंगे, यहाँ पर देख पा रहे हैं। ओपन करने के बाद टायर को हम बाहर लेंगे इस तरह। आराम आराम के साथ ये बाहर आ जाएगा, इस तरह से देख पा रहे हैं। इस तरह से दोस्तों बाहर ले चुके हैं टायर को। और यहाँ पर आपको दिखा दें इस जगह से ये हमारा मेन एक्सल है। तो दोस्तों पूरा तरह से ढक है, यहाँ पर दिख पा रहा होगा आपको, यहाँ पर पूरा तरह से ढक है। इसका वायरिंग अंदर से डैमेज हो चुका है और इसका गियर बॉक्स को पूरा ओपन करना पड़ेगा। यहाँ पर दिखा दें आपको इस तरह से पूरा तरह से ये हिल रहा है दोस्तों, दिख पा रहा होगा आपको इस तरह। दोस्तों गाड़ी में एवरेज में डिफरेंट है, प्लस इंजन भी हीट हो रहा है और गाड़ी पिकअप सही से ले नहीं पाता क्योंकि हमारा ये जाम चलता है और ब्रेक में भी दिक्कत कर रहा है इस तरह। उसके बाद हम इधर खोलेंगे कलच साइड। कलच साइड खोलने के दोस्तों यहाँ 8 नंबर का सारा बोल्ट है। ये पैनल को यहाँ पर आपको दिख पा रहा होगा, सारा बोल्ट हम ओपन कर चुके हैं दोस्तों। ये 8 नंबर का बोल्ट, इसको डायरेक्टली हम बाहर लेंगे पैनल को इस तरह से। इस तरह से हम बाहर की ओर निकाल लेंगे इसको। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ढक्कन को हमने निकाल चुका है दोस्तों। और नहीं निकलता है तो अपना सॉकर बोल्ट खोल के इसको बाहर लेना है क्योंकि टायर खुला रहता है, थोड़ा सावधानी से। दोस्तों यहाँ पूरा खोल चुके हैं और हमको खोलना है गियर बॉक्स को। तो पर वाली इस तरह का पुलर आता है, पुलर लगा के और 19 नंबर नट होता है दोस्तों, इसको इस तरह से खोल लेना। इस तरह से दोस्तों देख पा रहे होंगे ऐसे ये हमारा नट खुल चुका है और कंप्लीट इसको हम बाहर लेंगे इस तरह से। कंप्लीट बाहर लेंगे दोस्तों इस तरह से। दिख पा रहा यहाँ पर दिख पा रहा होगा, ये हमारा निकल चुका है। यहाँ पर दोस्तों ये हमारा निकल चुका है कलाइसू। और 10 नंबर सारा बोल्ट खोलेंगे और गियर बॉक्स को बाहर। ये 7 बोल्ट होता है, 2 बोल्ट पीछे की ओर से, बाकी इधर से। ये सारा खोलेंगे इस तरह से दोस्तों, देख पा रहे हो। और बाकी का बोल्ट खोल चुके हैं और गियर बाहर लेंगे डायरेक्ट इस तरह से। आप देख पा रहे होंगे इस तरह से पूरा वायरिंग टूट चुका है दोस्तों। यहाँ पर आपको दिखा दें इस जगह पे, इस जगह पे वायरिंग टूट के बाहर निकल आया है, दिख पा रहा होगा। पूरा तरह से डैमेज हो गया है और हमारा गाड़ी पूरा जाम चल रहा था। इसमें साउंड का भी इशू रहता है दोस्तों, पर गाड़ी चलने में पता नहीं चलता है। गाड़ी पूरा तरह से जाम चलता है, एवरेज में पिकअप में बहुत ज़्यादा दिक्कत आता है दोस्तों। वायरिंग टूट चुका है पूरा तरह से, देख पा रहे होंगे टूट के इधर से निकल चुका है। और इसको हम बाहर लेंगे और वायरिंग को इसमें नया वायरिंग ठोकेंगे दोस्तों। उससे पहले हम चेकआउट करेंगे ये वायरिंग हमारा सारा
ये सब ठीक है दोस्तों। और इधर का वायरिंग को भी चेक करेंगे। यहाँ पर इस जगह पे बता दें आपको, यहाँ पर ये हमारा गियर बॉक्स है दोस्तों, और हमारा सारा वायरिंग चेक करना पड़ता है इस तरह से यहाँ पर, क्योंकि दोस्तों ये बार बार ओपन नहीं होता है। यहाँ पर सब हमारा परफेक्ट तरह से है, दिख पा रहा होगा आपको, सब हमारा सही तरीक़ा से काम कर रहा है दोस्तों। बस हमारा एक मेन वायरिंग है, ये वायरिंग को हम चेंज करेंगे, तो इसको निकालेंगे वायरिंग को दोस्तों। तो किस तरह से निकालना है वो भी बता रहे हैं आप दोस्तों। इसको निकालना है, यहाँ पर देख पा रहे हो वायरिंग टूट चुका है, और टूटने के बाद थोड़ा सा दिक्कत आता है निकालने में। यहाँ पर दिख पा रहा होगा आपको, इस तरह से आराम से पेचकस की मदद से इसको ठोकना है यहाँ पर दोस्तों। इसमें कोर रहता है, वायरिंग टूटने के बाद थोड़ा सा परेशानी होता है निकालने में, तो इस तरह से इसको निकालना है ठोक। तो इस तरह से दोस्तों इसको ठोक के निकालना है। यहाँ पर देख पा रहे हैं पेचकस की मदद से हम इसको ठोक रहे हैं। यहाँ पर दोस्तों वायरिंग का कोर है उसमें लगाना है, नहीं तो चेम्बर हमारा डैमेज होने का आवश्यकता रहता है। इस तरह से इसको आराम से लगा के ठोकना है। ये हमारा बाहर आ चुका है, थोड़ा सा और बचा है दोस्तों। इस तरह से आराम से ठोकेंगे इसको, और ये हमारा पूरा बाहर आ जाएगा प्रॉपर्ली। दिख पा रहा होगा आपको इस तरह से दोस्तों। वायरिंग टूटने के बाद थोड़ा सा दिक्कत आता है निकालने में, लेकिन निकल जाता है, उसका कोई वो नहीं है, थोड़ा सा टाइट पोजीशन रहता है। और ये हमारा देख पा रहे होंगे एकदम नीचे जा चुका है और बाहर निकल आएगा। वायर सील हमारा निकल चुका है, और ये देख पा रहे होंगे वायर सील हमारा बाहर आ चुका है, और वायरिंग का निकल चुका है। और एक बार मारेंगे बाहर आ जाएगा, देख पा रहे होंगे इस तरह से निकल चुका है दोस्तों। ये वायरिंग हमारा यहाँ दिख पा रहा होगा आपको दोस्तों। पूरा तरह से डैमेज हो चुका था, बहुत डेंजर कटा हुआ है, पूरा वायरिंग टूट के बाहर हो गई। अब इस तरह से गाड़ी हमारा प्रॉपर चल नहीं पाता। तो दोस्तों इसमें 6004 वायरिंग लगता है, इसको देखते हैं कौन दोस्तों। इसमें वायरिंग को हम ठोकेंगे इस तरह से, देख पा रहे होंगे यहाँ पर 6004 वायरिंग लगता है इसमें। हर सब स्कूटी में सेम ही रहता है लमसम। तो दोस्तों ये नया वायरिंग है और ओरिजिनल वायरिंग है। इस तरह से इसको हम इसमें अटैच करेंगे। इसमें ठोकने से पहले इसमें हम ग्रीस भरेंगे दोस्तों, ऊपर ये वायर से रहेगा, तो इसमें ग्रीस लगा के इसको यूज करें दोस्तों, नहीं तो दिक्कत आ जाता है। इसमें हम ग्रीस को भरेंगे पहले, तो इस तरह से दोस्तों इसमें ग्रीस को भरेंगे, क्योंकि कंपनी ग्रीस देता है, हल्का फुल्का रहता है दोस्तों। और गाड़ी रनिंग होता है तो वायरिंग हमारा ये हीट होता है, ग्रीस रहना चाहिए इसमें प्रॉपर तरह से। इस तरह से ग्रीसिंग कर लेंगे, और इसका केप लगा के इस तरह से इसको परफेक्ट तरह से इसमें ठोकेंगे इस तरह। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर इस तरह से दोस्तों इसको हम ठोक लेंगे बराबर से चारों तरफ। तो आराम से ठोकना है, इसमें कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं करना है। इस तरह से देख पा रहे हो पूरा तरह से मेरा बैठ चुका है वायरिंग। एक बार इधर से देख लेना है आपको, इस तरह से पूरा बैठ चुका है दोस्तों। उसके बाद इसमें हम वायर सील को यूज करेंगे दोस्तों। ये हो गया हमारा, तो वायरिंग इसमें हमारा ठुक चुका है दोस्तों। और यहाँ पर दिखा दे, यहाँ होल रहता है, और होल के बीच में ये हमारा वायर सील रहता है ऊपर, और ये होल हमारा क्लियर रहता है दोस्तों। इस तरह से होल है, यहाँ पर दिख पा रहा होगा इस जगह से, यहाँ पर दोस्तों ये होल है हमारा। यहाँ से हवा इंटर होता है, जब वायरिंग हीट होता है तो उसको मदद करता है दोस्तों। ये हमारा वायरिंग लग चुका है, और उसके बाद हम ये वायर सील को प्रॉपर ठोकेंगे इस तरह से दोस्तों। इसको आराम से लगाएं, क्योंकि डैमेज हो जाएगा तो फिर हमारा ऑयल लीकेज होने का चांसेस रहता है। इस तरह से हम बराबर इसको ठोक लेंगे सही तरीक़ा से। देख पा रहा होगा ये वायरिंग ये वायर सील हमारा बैठ चुका है इसमें दोस्तों। वायरिंग अंदर के ओर रहता है, और वायर सील ऊपर के ओर इधर अंदर के साइड रहता है, और बीच में होल रहता है दोस्तों। वो हमारा डायरेक्ट इधर से हवा प्रेस होते रहता है, क्योंकि हमारा वायरिंग हीट होता है चलने में, तो हवा उसको मदद करता है ठंडा करने के लिए। ये हमारा कंप्लीट हो चुका है दोस्तों, और इसको परफेक्ट तरह से लगाते हैं। तो हमारा वायरिंग कंप्लीट ठुक चुका है दोस्तों उसमें। और ये पैकिंग को हम लगाएंगे इसमें, पहला पैकिंग लगा के डायरेक्ट गियर बॉक्स को अटैच करेंगे।
तो इसमें पहले सोल्यूशन को यूज करते हैं और लगाते हैं दोस्तों। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इसको गियर बॉक्स को हम अटैच कर चुके हैं दोस्तों। और इसका जो बोल्ट है 7 बोल्ट 10 नंबर का सारा बोल्ट टाइट करते हैं दोस्तों। पूरा कंप्लीट गाड़ी को लगाते हैं और ओके करके आपको बताते हैं, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है दोस्तों। परफेक्ट तरह से हम इसको लगा चुके हैं। इसको टाइट करेंगे और कंप्लीट फिट करते हैं और बताते हैं आपको। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कंप्लीट तरह से हम फिटिंग कर चुके हैं दोस्तों। और गियर में ऑयल भी डाल चुके हैं और कंप्लीट हम गाड़ी को ट्रायल करके चेकआउट करेंगे। गाड़ी को स्टार्ट करेंगे इस तरह से, इसको यूज करेंगे इस तरह से ब्रेक को और स्टार्ट मारेंगे। सुन पा रहे हैं गाड़ी का एकदम आवाज़ परफेक्ट है, कोई तरह की दिक्कत नहीं। और इसको चला के भी हम ट्रायल करेंगे, चेकआउट करेंगे, क्योंकि वायरिंग नया लग चुका है दोस्तों। और वायरिंग लगने के बाद इस तरह का दिक्कत अब ख़त्म हो चुका है दोस्तों। इस तरह का टेक्निकल वीडियो हम डालते रहते हैं। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारा बेल आइकन को ऑन करो, ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। आज तक के वीडियो नहीं करते हैं।